तो फ्रेंड सुबह सुबह आ गया एक गाड़ी, ठीक है ना। तो इसमें क्या प्रॉब्लम हो गया था, आवाज़ करता था टिंग टिंग, तो टाइमिंग चेन का होगा शायद। तो मुझे साउंड भी मालूम नहीं था, बोलता टाइमिंग चेन का साउंड। ठीक है खुलो, तो खुलने का बाद देखते उतना ख़राब नहीं है टाइमिंग चेन, रोलर भी ख़राब है, चलो बदल देते। तो बोला साउंड बहुत होता है, तो मुझे मालूम भी नहीं है कैसा साउंड। आके देखते खुला भाई, चलो। तो फटाफट से हम लोग क्या करेंगे, अभी न्यू टाइमिंग चेन और जो रोलर है वो फिट कर लेते हैं, ठीक है ना। तो आपके देखते साउंड कैसा क्या होता है। तो फिर चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साइड में बेल आई घंटी मिलेगा उसको प्रेस करें, ताकि आगे जितना भी वीडियो डालूँ चैनल में आपका पास नोटिफिकेशन हमेशा पहुँचते रहे। तो एक हाथ में मेरा कैमरा है, दूसरा हाथ से काम कर रहा है और बाहर में काम कर रहा है, ठीक है ना। तो फटाफट से इसको फंसा दे, थोड़ा दिक्कत होता है, मालूम था ये। हर काम एक हाथ से नहीं होता, कोई काम ऐसा है 2 हाथ का ज़रूरत होता है। कोई काम ऐसा है 2 आदमी लगे, जैसा सेल्फ का कार्बन लगाने में एक आदमी तो हम लगाए थे एक दिन, सोचे चलो कोई अगर नहीं आएगा तो कैसे क्या करेंगे, कोशिश करें। करीब 20 से 25 मिनट लग गया वो सेल्फ कार्बन फिटिंग करने में मुझे, और आदमी रहने से 10 मिनट में हो जाता है, डबल टाइम लग गया। चलो फटाफट से ऐसे फंसाते हैं, ठीक है ना। तो एक्सेल से थोड़ा सा मारते और फंस जाएगा, ठीक है ना। काम देखा नहीं पाएंगे अभी, एक हाथ में मेरा कैमरा है और बाहर में एक आदमी काम कर रहा है। तो फंसा के फिर 10 नंबर जो बोल्ट है उसको भी फंसाना पड़ेगा। चलो आ गया, धीरे धीरे इसको फंसाते हैं। तो इसका जो रोलर का होल्ड है वो देख के फंसा दे, ठीक है ना। तो फिर बोलेगा, फिर काट के का ही देखते कहाँ काटे नहीं है भाई, मेरा हाथ में कैमरा है, दिक्कत है। जो देखे मारते किक से हम लोग देखते, ठीक है ना। मगर साउंड आता है कभी, खिट आता है अभी भी। चलो हो सकता इंजन ऑयल ऊपर नहीं उठा, इसलिए फटाफट से फिट कर लेते। तो फ्रेंड ओहो देखिए साउंड, देखिए इसका साउंड अभी भी वैसा साउंड था। ये इसका साथ दूसरा प्रॉब्लम हो गया, तो मुझे मालूम भी नहीं था इसमें किया। पहले अगर चेक कर लेते तो मालूम हो जाता। टाइफिट भी सही लगा, तो सही से देखना होगा। हम लोग रोलर लगे, टाइमिंग चेन लगे, फिर भी प्रॉब्लम है ये, तो खुलना होगा। तो फटाफट से ये खोलते, केम को निकालते। अगर केम से नहीं होगा तो सिलेंडर भी निकालना पड़ेगा। बोलता अरे भाई ये प्रॉब्लम, ओहो देखिए फ्रेंड्स क्या प्रॉब्लम हो गया इसमें। ओहो या साउंड के साथ आता टिक, मुझे मालूम भी नहीं था ना। वो लोग बोला जो टाइमिंग चेन का साउंड है, ठीक है टाइमिंग चेन खुलो, हम आते हैं अभी। देखिए बेरिंग का उसका गुल्ली किधर गया फिर। ओहो या निकल जाओ, बेरिंग का कोर भी निकल गया। गुल्ली तो नहीं दिखाई देता है, ऐसा तो स्टार्ट नहीं कर पाएंगे, तो फिर थोड़ा सा दिक्कत हो गया। अभी हेड खुलना पड़ेगा हम लोग को, कोई उपाय नहीं है, हेड तो खुलना ही पड़ेगा। हो सकता है गुल्ली है, भाल पुल में प्रॉब्लम हो सकता है कि हम सबका बेरिंग किया काम तमाम, ये हो गया बेरिंग के हम सबका। देखिए हम लोग हेड भी खुल लिया, ठीक है ना। कुछ भी नहीं है फ्रेंड, कुछ भी नहीं है। गुल्ली गया कि किधर, अक्सर कुछ भी नहीं निकला। गुल्ली भी खा लिया क्या ये बाइक ने, कुछ भी नहीं निकला। तो बेरिंग का जो गुल्ली सब होता है, बॉल सब गुल्ली निकलना चाहिए, कुछ भी नहीं निकला, सब बिल्कुल ख़त्म। तो पिस्टन में भी उतना दाग नहीं है, सब सही है, बिल्कुल सही है। चलो उधर तो जाएगा ही नहीं। तो हम लोग का भी क्या करेंगे, बेरिंग न्यू ठुक लेते हैं, ठीक है ना। ERB का बेरिंग लगा देते हैं हम लोग। तो फ्रेंड ये टेक्निकल काम है, कहीं से भी प्रॉब्लम हो सकता है। कोई बोल देगा ऐसा हो गया, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। अरे भाई बहुत कम, इतना दिन से काम करते हैं। ये लेके 2 गाड़ी का हुआ था। एक हुआ था वो बजाज का सिटी 100 का, जो पहले वाला एक मॉडल था ना, उसमें पेट्रोल मीटर नहीं रहता है, फुल मीटर नहीं रहता है।
मीटर में। वही एक सिटी 100 का हुआ था फर्स्ट टाइम हीरो स्प्लेंडर प्रो में। तो हम लोग फटाफट से यहाँ पे कैम सबको फंसा लेते हैं। तो फ्रेंड ये टेक्निकल काम है, कहीं से भी प्रॉब्लम हो सकता है। इंसान का मौत का भी कोई भरोसा नहीं है, कब मर सकता है। गाड़ी का प्रॉब्लम का भी कोई भरोसा नहीं, कभी भी कोई भी प्रॉब्लम हो सकता है। काम नहीं है, काम नहीं है, अचानक काम आ जाता है 2-3 गाड़ी का। काम का भी कोई भरोसा नहीं, कभी भी आ सकता है काम। तो फटाफट से फंसाते, टाइमिंग से नहीं से फंसाते। ओहो, इसे फंसा के फिर से फटाफट से हम लोग फिट कर लेते हैं। चलो फटाफट से फंसा लेते हैं। तो टाइमिंग चेन का स्पॉकेट भी फंसा लेते हैं फटाफट से। तो देखिए तो इधर हो गया, टाबिट भी मिला लेते फटाफट से कंप्लीट, ठीक है ना। तो फिर बिल्कुल साउंड टर्न हो गया। अभी देखिए सू कर रहा है, अभी साउंड बिल्कुल सही हो गया। टर्न हो गया। देखिए साउंड देखिए इसका सू कर रहे हैं। टाइमिंग चेन नहीं लग गया, उतना प्रॉब्लम नहीं था। तो फ्रेंड देखा हम लोग क्या लगा इसमें, रोलर टाइमिंग चेन, ये रोलर भी लग गया और ये बेरिंग टूटा हुआ था, बेरिंग भी लगा दे। तो फिर वीडियो आप लोग का अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।